तो भैया अभी एक फिर हम ही एओसी और फिलिप्स की तरफ से एक ऑफर चल रहा है। अभी ऑफर ये चल रहा है कि बंदा कोई भी एक पीसी असेंबल कराता है, उसमें चाहे कि आप एओसी का आप 22 इंच ले लो या फिलिप्स का 22 इंच ले लो या 19 इंच का एक फिलिप्स का मॉनिटर ले लो, उसमें एक फिलिप्स और एओसी की तरफ से अभी एक ये ऑफर चल रहा है कि जो भी बंदा पीसी असेंबल कराएगा उसको एक वायरलेस कीबोर्ड और एक वायरलेस माउस फ्री ऑफ कॉस्ट उसको गिफ्ट दिया जाएगा, कोई भी पीसी बिल कराएगा तो। ये आना है आपको आकाश कंप्यूटर पे, ऑफर चल रहा है। ये अपना एड्रेस है आकाश कंप्यूटर 110 कुंदन, 16 नेहरू प्लेस, न्यू दिल्ली 19, मंडे टू सैटरडे। डेट है 2 दिन, आपको 27 और 28 2 दिन का ये वैलिड है। 2 दिन के अंदर जो भी पीसी बिल कराएगा उसको ये गिफ्ट मिलेगा। 2 दिन के अलावा तीसरे दिन ये गिफ्ट वैलिड नहीं मिलेगा।